الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا وقال الله تبارك وتعالى فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى وقال النبي صلى الله عليه وسلم تعلم الفرائض والقرآن وعلم الناس بيني مقبول اللہ جل شانہ نے انسانوں کو ہر مخلوق کو اپنی قدرت سے پیدا فرمایا اللہ جل شانہ ارشاد فرماتے ہیں انسان تو اپنی خلقت کے اوپر غور کر لے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا ایک زمانہ تیرے اوپر ایسا گزرا ہے تیرا دنیا کے اندر کوئی وجود نہیں تھا ساری مخلوق کے لیے یہی معاملہ ہے مگر اللہ نے انسانوں کو مخاطب کیا یہ اشرف المخلوقات میں سے آج جس کی عمر 50 سال ہے 21 سال پہلے وہ کہاں تھا وہ 51 سال پہلے کہاں تھا جس کی عمر 40 سال ہے 41 سال پہلے وہ کہاں تھا لم یکن شیئا مذکورا کوئی اس کا دنیا کے اندر وجود نہیں انا خلقنا الانسان اپنے انسان کو اپنے فضل سے اپنے قدرت سے پیدا کیا کیوں پیدا کیا نبتلی اس کو ہم نے پیدا کیا اور اس کے سامنے دو راستے کھول دیے انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا ایک راستہ وہ ہے جس پر چل کر یہ دنیا کے اندر بھی کامیابی حاصل کرے گا اور جس پر چل کر یہ قبر کے اندر بھی کامیابی حاصل کرے گا اور ہمیشہ کی جو زندگی ہے وہاں پر اس کو کامیابی ملے گی اور دوسرا راستہ کون سا ہے وہ اما کفورا وہ راستہ وہ ہے جس پر چل کے یہ دنیا بھی برباد کرے گا اور اپنی آخرت کو بھی برباد کرے گا اور ہمیشہ کے جہنم میں ہمیشہ رہے یہ دو راستے اللہ نے بنائے انسان کو پیدا کرنے کا اللہ نے کہا ہم نے اس لیے پیدا کیا کہ اپنے اس کا امتحان لیں گے نبتلی ہی وجعلناہ سمیعا بصیرا نبتلی ہی اس کا ہم امتحان لیں گے اسی کو اللہ نے دوسری جگہ یوں کہا کہ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر الذی خلق الموت والحیاۃ لیبلوکم ایکم احسن عملا انسان برے اعمال کرنے والا عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة عجیب آیت قرآن کی تو ساری آیتیں عجیب یہ عجیب میں سے بھی عجیب ہے
من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياه طيبه. جو مرد یا عورتیں نیک اعمال کریں اللہ کو راضی کریں ہم ان کی دنیا بھی یقیناً بڑھیا بنائیں گے, کامیابی والی بنائیں گے اور قبر کی زندگی بھی راحت والی بنائیں گے اور ہمیشہ کی زندگی میں ان کو راحت عطا فرمائیں. جو اللہ کے حکم کو توڑیں گے اپنے خواہشات میں چلیں گے من اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعمى. جو اللہ کے حکم کو توڑ کر زندگی گزاریں گے تو کیا نتیجہ نکلے گا, ونحشره یوم دنیا کی زندگی بھی ہم اس کی تنگ کر دیں گے, ہر جگہ پریشانی پریشانی ہوگی, جتنے بڑے عہدے پہ چلا جائے بڑا عہدہ مل جائے گا میں کامیاب ہو جاؤں گا, بڑا عہدہ مل جائے گا میں کامیاب ہو جاؤں گا. اللہ کے حکم کو توڑا ہے تو جتنے بڑے عہدے پہ جائے گا خدا کی قسم, خدا کی قسم یہ ناکام ہی ناکام ہوتا چلا جائے گا. تو کامیابی ناکامی کا دام و مدار کس پر ہے؟ اللہ کو راضی کرنے پر. کامیابی ناکامی کا مدار کس پر ہے؟ کہ جو اللہ کے اللہ نے جو احکامات بتائے ہیں اس پہ چلنے پر یہ کامیاب ہوگا دنیا میں بھی آخرت میں. آج مسئلہ یہاں پہ اٹکا ہوا ہے, ہمارے ہم نے اپنے دماغ سے اور اپنے گھر والوں سے یہ سنا کہ کامیاب ہوگا بیٹا جب کہ بڑی ڈگری حاصل کر لے, مال مل جائے اور بڑا بنگلہ مل جائے, اس کے اندر یہ کامیاب ہوگا. خدا کی قسم اس کے اندر کوئی کامیابی نہیں. میں نے اعتمد اعلیٰ مال ہی فقط اللہ, میں نے اعتمد اعلیٰ سلطان ہی فقط اللہ, میں نے اعتمد اعلیٰ علم ہی فقط اللہ, میں نے اعتمد اعلیٰ عقل ہی فقط احت اللہ, میں نے اعتمد اعلیٰ اللہ لا قلّہ ولا غلّہ ولا غلّہ ولق اللہ. اے دنیا والو, تم نے اللہ کے حکم کو توڑ کر اللہ کے حکم کو چھوڑ کر مال کو جمع کیا, اللہ اس مال کے اندر بے برکتی کو ڈالے گا. مال بہت ہوگا مگر اس کے اندر سکون نہیں ملے گا, یہ مال کا چوکیدار تو بن جائے گا مگر مال کو استعمال نہیں کر سکے گا, چوکیداری کرے گا اربوں خربوں روپے کی, یہ چوکیدار کے اندر اپنے آپ کو پریشان کرتا رہے گا, دن میں بھی پریشان رات کو بھی پریشان, یہ چوکیداری کرے گا مگر اس مال سے فائدہ نہیں اٹھا سکے گا. اور میں نے اعتماد اعلیٰ سلطان ہی جو اپنے عہدوں پر اعتماد کرتے کہ مجھے فلاں عہدہ مل جائے فلاں ڈگری مل جائے میں کامیاب ہو جاؤں گا, کہا کہ جو عہدوں پر اعتماد کرتے ہیں اللہ ان کو بھی کامیاب نہیں کرتے. کامیاب کس کو کرتے ہیں؟ جو اللہ کے حکم کو پورا کرتے. اور میں نے اعتماد اعلیٰ علم ہی فقط اللہ, میں نے اعتماد اعلیٰ عقل ہی فقط احت اللہ, جو اپنے علم کے اوپر اپنے عقل کے اوپر اعتماد کر بیٹھتے ہیں اللہ ان کی عقل کے اندر ان کے علم کے اندر ان کو برباد کر دیتے ہیں. اور میں نے اعتماد اعلیٰ اللہ جو یہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ پر اعتماد کیا, کس پر کیا؟ اللہ پر اعتماد کیا ہر معاملے کے اندر تو اللہ ان کے مال کے اندر بھی برکت عطا فرماتے اور اللہ ان کے عہدوں کے اندر بھی ان کو کامیاب کریں گے, اللہ ان کو ہر چیز کے اندر کامیاب کرتے چلے جائیں گے. تو خلاصہ کیا ہوا, جو اللہ کو راضی کر کے نیک اعمال پہ قدم اٹھاتے رہیں گے اللہ دنیا کے اندر بھی کامیاب کریں گے اور آخرت کے اندر بھی کامیاب کریں گے. بہت ثقلت موازینہ فاولئک هم المفلحون. جو کامیاب کون ہوں گے؟ جن کے اعمال قیامت کے دن نیک بھاری ہوں گے. ومن خفت اور جن کے اعمال نامے برے زیادہ ہوں گے وہ برباد ہو جائیں گے, ہلاک ہو جائیں گے. تو کامیابی ناکامی کیا ہے؟ آج اس پہ ہمیں دھوکہ لگتا ہے, ہر آدمی نے کامیابی ناکامی کا معیار اپنا اپنا بنا لیا مگر اللہ جس نے پیدا کیا ہے وہ اللہ جس نے ہمیں کامیاب کرنا چاہتا ہے اور اس کا قانون کیا ہے کہ میں جن چیز پر کامیاب کروں گا. کامیابی کا راستہ اللہ نے یہ بنایا اور یہ بتایا کہ دیکھو تم میرے نبی کے احکامات پہ چلو, میری باتوں کو مانو, تمہاری دنیا میں بھی اچھی بناؤں گا
और मौत के वक्त में क्या होगा, जब ये कामयाब आदमी अल्लाह को राजी करने वाला आदमी मौत का वक्त आएगा, आसमान से 500 फरिश्ते को नाजिल हो, सारी दुनिया की हुकूमतें मिल जाए, खुदा के कसम एक फरिश्ता आसमान से जमीन पर नहीं उतरा सकता, सारी बड़ी बड़ी हुकूमतें सारे सरदार जमा हो जाए कि इतने लाख रुपए इतने अरब खरब रुपए हम जमा करेंगे, एक फरिश्ता आसमान से आ जाए, नहीं आए आएगा। मगर ये आदमी जो अल्लाह के हुक्म को पूरा कर रहा है और नबी के तरीकों को पूरा कर रहा है, इन्न नबीन कालू रब्बुन अल्लाहु सुम्मा इस्तकामू ततरज़लु अलैहिमुल मलाइका ततरज़लु अलैहिमुल मलाइका, उसके ऊपर दिनो रात फरिश्तों का नुज़ूल होता है, दिनो रात फरिश्ते इसके ऊपर नाज़िल होते हैं और मौत के वक्त में 500 फरिश्ते नाज़िल होते, इसकी रूह के इस्तेक़बाल की, इसकी रूह को इस्तेक़बाल करते हुए लेके जाएंगे जिंदगीन में या लेके ले जाएंगे जन्नत के अंदर, वहाँ पे इसको इस्तेमाल करके वहाँ पे लेके, जब मैदान महशर कायम होगा सारे इंसानों को अल्लाह जमा करेंगे, दोबारा जमा करेंगे, ये भी वहाँ पर खड़ा होगा मगर फरिश्तों के इस्तेमाल के साथ होगा, कोई गमी नहीं होगी, ला तखाफू वला तहज़नू, ला तखाफू वला तहज़नू, ना किसी चीज़ का गम ना फिक्र, किसी चीज़ का कोई गम फिक्र नहीं है, मज़े के साथ है, इसका इस्तकबाल ऐसा शानदार होगा, खुदा की कसम जब से दुनिया बनी क़यामत तक ऐसा किसी का इस्तकबाल नहीं हुआ जैसे कि ये जन्नती आदमी का फरिश्ते क़यामत के दिन इस्तकबाल करें। हमने क्या दुनिया को समझा हुआ, दुनिया को बस किसी दो चार आदमी के आगे पीछे चलने से हम इतना जाते हैं, हम कैसे बड़ी इज्जत हो गई, खुदा की कसम इसमें क्या इज्जत तो वहाँ पे मिलेगी जिसका तसव्वुर भी दुनिया में नहीं हो सकता, जिसका इस्तेमाल होगा और इस्तेमाल करते हुए इसको जन्नत में ले जाया जाएगा, कहा हदीस पाक में आता है जन्नत के दरवाजों को देखकर ये जन्नती आदमी क्या करेगा, जन्नत के दरवाजों को देखता है कितने साल तक, 40 साल तक देखेगा या 70 साल तक देखते ही रहेगा, लोग कहेंगे कि क्या हो गया भाई अंदर तो चलिए वगैरह दरवाजे को तो देख ले लो, और दुनिया की जिंदगी और मुश्किल 70 साल की हो जाए, शुरू में बचपन के कुछ अय्याम नावाफियती में गुजर जाते हैं, पता ही नहीं होता, अल्लाह सिखा रहे नबी के जरिए से अल्लाह ने हम सबको समझाया, देखो दुनिया के अंदर मतलब जाना, इन्नम अल-हयात दुनिया लहीमुन व लहवुन, दुनिया की जिंदगी खेल कूद के लिए नहीं है, अब हसिबतु अन्नमा खलकनाकुम अबथा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फतआलल्लाहु मलिकुल हक, अब हसिब तो अन्नमा खलकनाकुम अबथा व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, ए दुनिया वालों क्या तुमने ये समझ रखा है कि दुनिया की जिंदगी फालतू बना दी तुमने, वहां तक रहना ला तुम जाओ, अब तक लौट के नहीं आओगे, कभी लौट के आओगे सब कुछ बताना पड़ेगा, क्या कुछ किया क्या कुछ करना, तो एक बात जो मैंने अर्ज की, जो अल्लाह के हुक्म को पूरा करे नबी के तरीके कोई मुश्किल काम नहीं, अल्लाह का हुक्म और नबी का तरीका ये फितरी तरीका है, इंसान को जिस हालत में पैदा किया गया जिस फितरत में पैदा किया कोई अहकाम देने वाले ने कोई अहकाम किए, मिसाल के तौर से आदमी खाता कहाँ से है, भूख से खाता है, क्या तबीयत ये कहती है भूख के बजाय किसी और जगह से खाओ, वही खाना, बस इसमें देखना है कि अल्लाह का क्या हुक्म है नबी का क्या तरीका है, आदमी लिबास पहनता है किस तरह पहने क्या पहने, इसको अल्लाह का हुक्म नबी के तरीकों को देख लू, नौकरी पे जाता है मुलाजिमत करता है दुकान पे जाता है अल्लाह के हुक्म को नबी के तरीकों को देख ले, इसी के अंदर अल्लाह राजी हो जाए, कोई मुश्किल नहीं, सबसे ज्यादा आसान दीन पर चलना है, याद रखिए अदीन यूसरो अदीन
समीर जी ने क्या बोला है, तीन ये सुनो, तीन बहुत आसान है, यरीद अल्लाह बिकुमल योस भला यरीद बिकुमल योस, यरीद अल्लाह ने इंसान को पैदा किया और अल्लाह कह रहा है कि हमने इंसान के तबीयत के मुताबिक को दीन को बनाया। अगर इंसान अपनी तबीयत खराब कर ले इसका यरीद अल्लाह बिकुमल योस भला यरीद बिकुमल योस, अल्लाह तुम्हारे लिए आसानी तरह आसानियाँ चाहते हैं, अल्लाह तुम्हारे लिए मुश्किल को नहीं चाहते। तो सबसे ज्यादा आसान चीज क्या है, दीन पर चलना। गैरों ने हमारे हमारे दिमागों में ये डाला कि दीन पर चलना बहुत मुश्किल, दीन पर चलना बहुत आसान। सबसे ज्यादा आसान काम इसको लिख ली, सबसे ज्यादा आसान काम क्या है, दीन पर चलना। क्योंकि अल्लाह ने हमें पैदा किया, हम जिस तरीके से आसानी के साथ उन तरीकों को इख्तियार कर ले, इसी का नाम दीन अल्लाह का रखा। وَجَاهِدُوا بِاللَّهِ حَقَّ جِهَادِ وَاجْتَبَاكُمْ وَمَا جَعَلَ عَلَيْكُمْ فِي الدِّينِ مِنْ حَرَجٍ, अल्लाह ने तुम्हारा दीन के अंदर कोई मुशक्कत तो नहीं बनाया, आसानी आसान। खड़े होकर नमाज पढ़ो, नहीं पढ़ सकते बैठ के पढ़ लो, नहीं पढ़ सकते बैठ के पढ़ लो, नहीं पढ़ सकते नहीं पढ़ सकते तो भाई वाकर कर दो, कोई बात नहीं, कोई मुश्किल नहीं। तो ऐसा आदमी जो अल्लाह के हुक्म को और नबी के तरीकों पर पूरा करके किया है, तो मौत के वक्त में क्या होगा इसका, इसके बाद मैदान महशर में क्या हो रहा है, शानदार इसके बाद जन्नत के दरवाजे में पहुंचा है और मजे के साथ जन्नत के दरवाजों को देख रहा है। वरिष्ठ कहते हैं अंदर चलो, बाहर के वरिष्ठ कह रहे हैं अंदर जाओ, अंदर के वरिष्ठ कह रहे हैं अंदर तो आओ, अंदर गया है तो इसकी आंखें फटी रहेगी, ये क्या है, ये क्या है, ये वही है जिसको नबी ने कहा था, माला अइन रात वला उदुन समियत वला खतर आला कल्ब बशर, इंसान को अल्लाह जन्नत की शक्ल में वो नेमतें देंगे कि दुनिया के अंदर वो सोच भी नहीं सकता। आदमी की सोच जहाँ तक जाती है उसके आगे जन्नत की नेमत है, हैरान की क्या चीज है। जाके बैठ गया, ऊपर देखा, मुख्तलिफ किस्म के परिंदे उसको नजर आए, ये क्या चीज, बारह बारह हाथ के परिंदे, खूबसूरत, ऐसे खूबसूरत, हैरान होगा कि खूबसूरती कैसी, सामने देखेगा मुख्तलिफ किस्म के तरफ, नीचे देखेगा अनहार मिन मानिन गैर आसिन वानहार मिन लबनिन लम यतगैर ताबा वानहार मिन खमर लज्जतिन लिश्शारिबीन वानहार मिन असरि कुतबा, चार किस्म के नहरें हर जन्नती के जन्नत के नीचे से बह रही हो, ये मिंबर है ना इसके पास से गुजर, दुनिया की नहरें जमीन को खोद के बनाई जाती है। इब्ने अब्बास फरमाते हैं कि जन्नत की नहरें जमीन के ऊपर से चलेगी, हाँ कैसे निजाम हो, और वो सोचेगा कि वो जो ना सेहत की नहर तो यहाँ से आ रही है, मैं टेक लगाया हुआ हूँ, मैं नहीं झुकूंगा, मेरे मुंह के अंदर आ जाए, मुंह के अंदर से गुजरेगी, ना इधर कीला ना इधर कीला, दुनिया के लोगों जन्नत की तरफ दौड़ लगाओ, कहाँ लगाओ, हम कहाँ लगा रहे, दुकान की तरफ, कारखाने की तरफ, माल की तरफ, और कुरान हमसे क्या कह रहे हैं, वसारिहू इला मग़फ़रतिन, जन्नत की तरफ दौड़ लगाओ, अल्लाह की मग़फ़रत की तरफ दौड़ लगाओ, अगर अल्लाह राजी तो दुनिया की सारी नेमतें मिल जाएंगी, अल्लाह राजी तो जन्नत की सारी नेमतें मिल जाएंगी, अगर अल्लाह नाराज दुनिया भी बर्बाद और आखिरत भी बर्बाद और हमेशा की जिंदगी बर्बाद ही बर्बाद, कहाँ दौड़ लगाएंगे भाई, कौन कौन लगाएगा भाई, अकेले लगाएंगे सारी दुनिया को लेकर लगवाएंगे, जो दुनिया में जितने मुसलमान उनको भी दौड़ लगवाए और जो मुसलमान नहीं है उनको भी दौड़ लगवा ले, कहाँ
जन्नत। और अल्लाह की जन्नत छोटी नहीं है, और ना खबर है अगर सारे चले जाएंगे तो मुझे क्या मिलेगा, क्या मिलेगा तो थोड़ा मिलेगा। अल्लाह के आजीब निजाम है, जो बच्चा भी पैदा होता है दुनिया में, मेरे नबी ने फरमाया अल्लाह ने उसके लिए जन्नत बना दी है जहन्नम बना दी। जो बच्चा भी पैदा होता है उसके लिए क्या, अगर वो जन्नत पे जाता है तो जन्नत पे चला गया, और अगर वो जन्नत में नहीं गया तो जहन्नम में गया, उसके बदले की जो जहन्नम में गया उसकी जन्नत खाली है ना, उसकी जन्नत किसी और जन्नती को भी दे दी जाएगी, उसकी दो जन्नत होगी। ये नहीं है कि अगर लोग ज्यादा जन्नत में चले जाए तो हमारी जन्नत छोटी छोटी किसी की जन्नत होगी। हाँ अंदर जाके बैठ गया बने के साथ, क्या नेमतें हैं जन्नत की, जो कुरान हदीस में बयान की, कभी हम सुने बड़ों से, हमारे पास तो भक्ति बहुत कम होता है, बड़े कहते हैं असर से लेके इशराक तक क्या हमारा नबी जुमा है, हम कहते हैं नहीं मगरिब से लेके ईशा की नमाज तक, असर से इशराक तक है ना, कौन कौन नियत करते हैं कि आइंदा असर से इशराक तक की नियत करें, तो वसारी हो ईरान अकबर से जन्नत की तरफ दौड़ लगाओ, ये कौन कह रहे हैं, सहाबा ने ऐसी दौड़ लगाई, ऐसी दौड़ लगाई कि दुनिया में जितने भी लोग दौड़ लगाए उनकी दौड़ तक नहीं पहुंच सकते। अरबी जबान बड़ी अजीब है, बचा यमसी ये आता है चलने के लिए, जाता है चलना, और सारे कहते हैं दौड़ना, ना अरबी इधर देखे ना इधर देखे, दौड़ लगा ले दौड़ लगा, तो अल्लाह भी ये नहीं कह रहे जन्नत की तरफ चलो, बल्कि क्या कह रहे हैं अल्लाह भैया इधर उधर मत देखो, अगर इधर उधर देखोगे तो जन्नत का रास्ता बहुत पीछे रह जाएगा, बड़ी जन्नत नहीं मिलेगी। सहाबा ने ऐसी दौड़ लगाई है, जब नबी से बात उन्होंने सुन ली बात, अपना इधर देखना ना उधर देखना बस, जो कुछ होगा देखा जाए, दौड़ लगा लगाई। अगर के 125 बच्चे कितने, हम में जो कोई है जिसके 125 बच्चे हो, कभी नबी ने कोई बात कही उन्होंने कहा कि मेरे एक बच्चे की तबीयत बहुत खराब है, हमारे तो 6 बच्चे होते हैं, तो कहते हैं कि हम अल्लाह के रास्ते में नहीं निकल सकते, बच्चे की तबीयत खराब है, बच्चे की शादी हो रही है, क्या हजरत अनस के बच्चों की शादियाँ उनकी तबीयतें सब सही रहती है, दौड़ लगाते वसारी हो वो इलाम अखबरते जन्नत की तरह दौड़ लगाए, जिसका आवाज जमीन आसमान से भी का जो कितनी लंबी होगी जो आदमी की अकल में नहीं आ सकती, इसलिए अल्लाह ने उसको बयान ही नहीं किया। तो जन्नत के अंदर ये किया है मजे, ऐसे मजे आएंगे, सबसे बड़ी नेमत जन्नत में क्या होगी कि अल्लाह अपने रजा का ऐलान करेंगे, आज के बाद से लाहत तो आ रही कुंबा अबदा, आज के बाद से मैं तुमसे कभी नाराज नहीं हूँ, मैं कभी तुमसे ना, हमेशा जन्नत में रह रहा। एक आदमी कोई अफ्रीका जा रहा है, उसने कहा मेरा बंगला खाली है, मैं 6 महीने में आ जाऊँगा, जब तक तुम मेरे बंगले में रहो, तो उसको कह रहे थे 6 महीने के बाद खाली करना पड़ेगा, पर जन्नत तो कभी खाली नहीं करना पड़ेगा, खाली जी रवि आबदा हमेशा रहना है, कभी वहाँ से कभी निकलना नहीं, वहाँ पर ऐसी जवानी जो कभी बुढ़ापा नहीं आएगा, बल्कि रोजाना जवानी में इजाफा हो, और खूबसूरती ऐसी कि जो खूबसूरती में रोजाना इजाफा होगा कभी नहीं होगी, दुनिया कहते तो 10 साल के बाद खूबसूरती जवान आदमी के अंदर भी कमजोरी आने लगती, वहाँ पर कोई कमजोरी नहीं, ताकत रोजाना बढ़ती जा रही है, जवानी रोजाना बढ़ती जा रही है, हर चीज के अंदर रोजाना तरक्की होती है। तो क्या ख्याल है जन्नत की तरफ दौड़ लगाएंगे, कौन कौन भूल न जाइए बाहर जाके, मस्जिद के अंदर तो समझ में आता है, मस्जिद के बाद मैं भी भूल जाता हूँ वहाँ से,
फिर क्या होगा, जन्नत के अंदर अल्लाह ने हर किस्म की नेमत, जिसको कुरान ने एक जुमले में कहा वलकुम फीहा मा तश्तहीअनफुसुकुम वलकुम फीहा मा तदअउन, जिस चीज का तुम्हारे दिल के अंदर ख्वाहिश आएगी अल्लाह उसको भी पूरा कर देगा। जन्नत की दो एक परिंदा उड़ के क्या बड़ा खूबसूरत, जन्नत ही आदमी की जन्नत आंखों के सामने आया बड़ा खूबसूरत, कैसा खूबसूरत, इसका गोश्त कितना अच्छा होगा, इसके कबाब कितने अच्छे होंगे। यदि सोच रहा है वो परिंदे के 70,000 किस्म के खाने पक के सामने आ जाए, उसी परिंदे पकाना नहीं पड़ेगा, आपने मेहमान के लिए खाना लेकर आए कबाब पकाते हुए कबाब देंगे, वहाँ पे कोई चीज जलेगी नहीं, इंसान भी पकाएंगे तो ये जलेगी, वहाँ पे अल्लाह की कुदरत से सारी चीजें बने। क्या क्या नेमत है अल्लाह के नबी ने हमें बताई, और सारी बातें हदीस के अंदर मौजूद है। और क्या होगा वहां पर, एक सहाबी आए या रसूल अल्लाह मुझे अंगूर बहुत अच्छे लगते हैं, क्या जन्नत में अंगूर होंगे? नबी ने फरमाया हाँ, दुनिया जन्नत के अंदर अंगूर होंगे, कितना बड़ा, कहने लगे मटका मटके की बराबर, ये खोशा इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि तू भी खा, तेरा खानदान भी खा ले, जब भी वो खत्म हो खत्म भी हो। और जन्नत के अंदर हमारे हजरत मौलाना सईद अहमद खान साहब रहमतुल्लाह अलैह एक बात फरमाते थे, अगर आप गौर करें कुरान बिल्कुल सच बात फरमाते थे कि जन्नत के जन्नत की नेमतों में से अल्लाह ने सबसे ज्यादा जन्नत की नेमतों में से जन्नत की औरतों का बयान किया है कुरान, किसको बयान किया, किसको, अभी से हंसना शुरू हो गए बाद में, दुनिया की औरतों को अल्लाह ने किससे बनाया, मट्टी से, किससे बनाया, किससे, और कितनी खूबसूरती डालती, जन्नत की नेमत, जन्नत की औरतों को अल्लाह ने चार चीजों से बनाया, कितने, चार, कितने थे, चार चीजों से बनाया, ये दुनिया के अंदर हमें उसके नाम तो बताए गए हैं, मगर हकीकत वो दुनिया वाली नहीं होगी, वो जन्नत की चीजें अलग ही होंगी, वो क्या है, सफेद काकूर, अंबर, खुश, ज़ाफ़रान, ये दुनिया वाली चीजें नहीं होगी। और हदीस पाक में फरमाया गया उसके बाल कैसे होंगे, किस चीज के बाल होंगे, उसके कान कैसे होंगे, उसकी आंखें कैसी होगी, उसकी नाक कैसी होगी, उसकी आंखें के सारी चीजें हदीस के अंदर होती, हमने तो कभी इसको सुना ही नहीं, हमने तो इसको सुना बेटे अगर तू डॉक्टर बनेगा तो इतना कमाएगा, बेटे अगर तू इंजीनियर बन गया तो इतना कमाएगा और तेरी बिल्डिंग बन जाएगी, अपने औलादों को कभी हमने जन्नत की तरह वहां से बनाया, कितनी चीजों से बनाया अल्लाह ने, चार, और उनको अल्लाह ने पैदा नहीं किया बल्कि अल्लाह ने क्या किया, उनको जैसा है वैसे ही बनाया और अपने अपने और अपने खूबसूरती का आसर के ऊपर डाल दिया, अल्लाह कैसे खूबसूरत, अल्लाह ने अपने परतों उसके ऊपर डाला तो कैसे खूबसूरत। एक हदीस पास में आता है वो 70 जोड़े पहनेगी, कितने, 70 जोड़े, हर मिनट में 70 रंग बदलेंगे, कितने, एक जोड़ा 70 रंग, 70 जोड़े एक मिनट में 70 रंग बदलेंगे तो कितने हो गए, और वो 70 जोड़ों के अंदर रंग बदल रहा है और 70 जोड़ों के अंदर उसका सीना नजर आ रहा है, सीने के अंदर उसका दिल नजर आ रहा है और दिल के अंदर आपकी मोहब्बत उछलती हुई नजर आ रही है। इस जन्नत की तरफ हमारे बड़े कैसे दौड़ रहे, कुरान कहता है दौड़ लो, चाहिए ऐसी जन्नत के लिए तो कोई मुश्किल नहीं, अल्लाह का हुक्म नबी के तरीके को पूरा करने इंशाल्लाह ऐसी जन्नत सबको मिल जाए।
एक मौके पर मेरे नबी ने फरमाया कि तुमको मालूम है कि जन्नत में जाके सबसे पहला काम क्या करोगे? नबी साहबा ने कहा अल्लाह व रसूल वाला, अल्लाह और उसके रसूल ही जानते। फिर नबी ने फरमाया क्या करोगे? अल्लाह व रसूल आलम। क्या करोगे? अल्लाह व रसूल आलम। जो अहम बात होती थी नबी जी उनको तीन दफे सवाल करते थे ताकि बात अच्छी तरह समझ में आ जाए। फिर नबी जी ने फरमाया सबसे पहला काम जन्नत में जाकर तो अपने हूर के साथ अपने सीने से लगाओ। कितने दिन का मुआरका होगा? 70 साल का पहला मुआरका होगा। कितने? और दुनिया की जिंदगी कितनी है? हाँ? पता ही नहीं। 70 साल का पहला मुआरका होगा। बेई बुला तो आती ही किन पोरों के साथ, किन सीनों के साथ वो तुमको अपने सीने से लगाएगी। वो पोर अगर दुनिया में दिखा दिया जाए 12 बज रहे दिन के, सूरज की रोशनी भी नजर नहीं आएगी कहाँ से। 12 बजे अगर कोई मोमबत्ती जलाएगा तो मोमबत्ती की रोशनी नजर आएगी तो सूरज की रोशनी गायब। और नबी जी ने एक मौके में फरमाया कि अगर जन्नत की औरतों के 2-3 बाल बैतुल्लाह के दुनिया के दरमियान में, दुनिया का दरमियान बहुत चलना है, अगर दुनिया के अंदर उतार दिया जाए सारी दुनिया जगमगा जाए। कितने में से? 2-3 बाल। और सारी दुनिया के अंदर खुशबू, बदनी मस्जिद के अंदर खुशबू, ये कहाँ से खुशबू? इससे पहले तो कभी ऐसी खुशबू हमने सूखी को बाल की खुशबू आई। अगर अल्लाह ऐसा करेंगे नहीं, अल्लाह तो सभी अल्लाह को मानते हैं, दुनिया की जिंदगी इम्तहान का ला रहा है। आयत अब्दुल्ला इब्न अब्बास इसको बयान करके फरमाते थे कि देखो बालों के अंदर कोई खूबसूरती नहीं होती, बाल के अंदर कोई खुशबू नहीं होती, होती तो चेहरे के अंदर है। जब उसके बाल इतने खूबसूरत होंगे तो उसका चेहरा कैसा खूबसूरत हो। बहरहाल हमेशा की जिंदगी में मजे के साथ रहेगा, कभी जन्नत से निकाला नहीं जाएगा, कभी जन्नत से निकाला नहीं है। जो दावत देता रहेगा और दावत के ऊपर अपनी जिंदगी को गुजारेगा और मौत तक दावत के काम से चलता रहेगा। हदीस पाक में आता है उसको 22 लाख कूड़ों वाली जन्नत मिली। कितनी? अब आप कहने की 22 लाख का क्या कहते? अब हुआ कह रहे मेरे लिए भी आप भी जन्नत में पहुंचे, फिर हम आपसे पूछेंगे 22 लाख का क्या हुआ? कहेंगे ये भी कम पड़ते हैं, काम ही क्या है? वहाँ पे नमाज है, साल लगाने के लिए जाना है, चिल्ला लगाना है, अमरीका जाना है, पलाम रुख में जाना है, बोलो। ये सब कुछ दुनिया के अंदर है, बाकी दूसरी चीजें अल्लाह ने सब कुछ जन्नत में रखी। इसी वजह से जन्नत के अंदर नींद भी नहीं होगी, आदमियों को फुर्सत ही नहीं मिलेगी नींद। ना दो चीजें जन्नत में नहीं मिलेगी, एक नींद नहीं मिलेगी और दूसरा बैतुल खला नहीं हो। हम तो हर कमरे के साथ बैतुल खला बनाते हैं। बैतुल खला जन्नत में नहीं है और वहां पर कोई कमरा सोने का भी नहीं। एक तो फुर्सत ही नहीं है सोएगा कहाँ? जिसको फुर्सत होती है या जिसको थकावट होती है, ना वहाँ पे थकावट है ना फुर्सत है। कि आज तो बड़ी अच्छी खुशबू आ रही है ऊपर से, वो कह रहे कि हमारे सेठ साहब ने आज निकाल ली। और निकाल क्या होगी? जो कुछ खाया सब हजम, हजम करने की तो जरूरत ही नहीं पड़ेगी। वैसे ही दुनिया के अंदर होता है ना, ज्यादा खा लो तो खट्टी खट्टी शिकारे आना सकते, वहाँ पे खट्टी और मीठी दिखा कोई नहीं, ये भी दिखा रहा है कि मजे के। तो बहरहाल मैं याद कर रहा था सारी इंसानियत को जन्नत की तरफ लेके जाना है, कहे इंशाअल्लाह। इसके लिए दिन भी एक करे, रात को भी एक करे, जिस तरह अंबिया अलैहिस्सलाम किया करते थे, अल्लाह ने वही काम मुझे और आपको। अभी तो बहुत सफर बाकी है, बहुत जन्नत के हालात
मेरे नबी ने जो बयान किया कितनी किताबों में, छोटी मोटी किताबों के अंदर मौजूद। अब इसके दूसरी तरफ थोड़ा सा आप, अगर अल्लाह के हुक्म को पूरा ना किया और अल्लाह और नबी के तरीकों को पूरा ना किया तो मैंने कुरान की एक आयत अर्जी थी, मन आर रात दिक्री वही करो नहीं सतन दल का बोला शुरू हूँ यौमन कया जी आप क्या होगा, दुनिया की जिंदगी भी अल्लाह तंग कर देंगे। क्या कर देंगे, जितना भी कमा ले पूरा नहीं होगा, परेशानी परेशानी, आपस में लड़ाइयाँ झगड़े, ये दल का की अजीब कर जुमला कुरान ने कहा। सारी दुनिया की परेशानियाँ, सारी दुनिया के हालात इसके अंदर लफ्ज़े दल दल का क्या था, कुरान का अजीब जुमले के अंदर आप इसकी तफसीर करते रहे खत्म नहीं हो। जो कुछ आपके जहन में दुनिया की मुसीबत के एतबार से आ रहा है वो लफ्ज़े दल का कैसा बोले, वरना शुरू हूँ यौमन कयामत की आमा और कयामत के दिन अंडा उठाया जाएगा, वो कहेगा लिमा हसन सही आमा, लिमा हसन सही आमा, ये अल्लाह तूने मुझे अंडा क्यों बना दिया, मकसम तो बसीरा दुनिया में मुझे सब कुछ नजर आता था, ये अल्लाह तूने नबीरा क्यों कर दिया। अल्लाह की तरफ से आवाज आएगी कि इसलिए हुआ कि तुमने हमारे दुनिया के अंदर हमारे अहकाम को तोड़ा और नबी की सुन्नतों को छोड़ा, अल्लाह के अहकाम को तोड़ा नबी की सुन्नतों को छोड़ा, इसकी वजह से ये सजा मिली। और क्या होगा मैं बहुत ही मुख्तसर बताऊँ, वहाँ पर भी इस्तेकबाल हुआ था जन्नती आदमी का, यहाँ पर भी फरिश्ते आएंगे, ये फरिश्ते इस्तेकबाल के लिए नहीं आएंगे, ये फरिश्ते तकलीफ उठाने के लिए आएंगे, ऐसा बड़ा हथौड़ा लाएंगे सारी दुनिया वाले उसको उठाना, इसकी जबान को खींच कर 9 मील लंबी कर दी जाएगी, कितनी यहाँ से लेके कहाँ तक, जो भी तक लंबी कर ली जाएगी, इसके ऊपर से सारे लोग गुजरेंगे, लोग अपने पांव के नीचे इसकी जबान को दबाएंगे, क्यों दिया दुनिया के अंदर ये जबान अल्लाह ने इस मकसद के लिए दी थी, तूने उसके लिए उसको इस्तेमाल नहीं किया, इसकी बैठने की जगह को 48 मील लंबी कर दी जाएगी, यहाँ से 48 मील कितना, हाँ 48 मिनट लंबी हो जाएगी, जहाँ पर ये बैठेगा इसकी खाल इतनी मोटी हो जाएगी, जब जहन्नम की आग उसके खाल को जलाएगी, दोबारा पैदा करेगी, फिर जलाएगी। हसन बसरी रहमतुल्लाह ने फरमाते थे कि एक दिन में 70,000 मरतबा इसकी खाल सही होगी और 70,000 मरतबा उसको जलाया जाएगा और कहा जाएगा रिया रूप को लादाओ, अल्लाह के आदाब को चखो, दुनिया के अंदर तुमने अल्लाह के अहकाम को छोड़ा, मेरे नबी की सुन्नतों को छोड़ा, उसकी सजा ये। ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون। कुरान में आता है कि आदमी ये कहेगा कि अल्लाह तो सब कुछ नजर आ गया, ये अल्लाह मैं तो देख रहा हूँ ये सारी चीजें, दुनिया में हमें बताई जाती थी हमने नहीं सुना नहीं माना, ए अल्लाह तो सब कुछ नजर आ रहा, ए अल्लाह दुनिया में एक दफे भेजते नामल खालिया नामल खालिया, अजीब सी बुलाए नामल खालिया, जिसमें भी इबादत रात को भी इबादत, मैं नहीं देखूंगा किसी और चीज को, ए अल्लाह दुनिया में एक दफे बैठ के तो देख ले नामल खालिया, ए अल्लाह मैं नमाज करता रहूंगा, मगर अल्लाह की तरफ से क्या बात कुछ कोई आएगा, अलम यानी للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق। अलम याने लिल्लज़ीना आमनु अन तख़्शा क़ुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह वमा नज़ल मिनल हक़, ए मुख़ातब ए लोगो क्या अल्लाह ने हक में से कोई चीज छोड़ा है जो तुम्हारे लिए बयान ना कर दिया हो, अल्लाह ने सब कुछ तो कर दिया, तुम्हारी हिदायत कब कब है। एक बहुत बड़े डाकू थे, ताबी थे, कौन थे, ताबी तुम्हारे बने,
जो मुसलमान ना हो तो नहीं होता। फुज़ैल इब्ने इय्याज, क्या नाम था? डाकू थे, डाकुओं के सरदार, डाकुओं के सरदार थे। एक जगह डाका डालने के लिए जा रहे, किसी की हिम्मत नहीं थी रोकी। हुकूमत भी डरती थी, इतना बड़ा डाकू, इतना बड़ा डाकू जा रहे, किसी की हिम्मत ही नहीं। एक जगह उन्होंने एक आवाज सुनी, कहेंगे कि हो सकता है हुकूमत के कारिंदे मेरे खिलाफ कोई मंसूबा बनाते हैं, आज सुनो तो सही क्या कह रहे हैं। उन्होंने कान लगाई, एक बूढ़ा आदमी पढ़ रहा था कुरान, अलम यानी लिल्लजीना अमलू अन तख्शा कुलूबुहुम लिज़िक्रिल्लाह फमा नज़र मिनल हक, अल्लाह ने हक में तो सब कुछ नाजिल कर दिया और तू किसका इंतजार कर रहा है। बस ये आयत नीचे गिर गए, रोना शुरू कर दिया, अल्लाह तूने वाकई सब कुछ नाजिल कर दिया, अल्लाह मेरा वक्त आ गया, अल्लाह तू हिदायत दे दे, रो रो के जमीन को दर कर दिया। इसके बाद पहले काफिर थे, फिर लोग इसके बाद मोमिन बने, फिर पहले वो डाकू थे, इसके बाद नदियों के सरदार थे। हम भी तो कुरान सुनते हैं, हम भी तो कुरान सुनते हैं, हमारे दिल पे असर होता है। हम शबे जुमा में आते हैं मस्जिद में, बड़ों की बातें सुनते हैं, मेरी बात को छोड़े बड़ों की बातें सुनते हैं हम सब, क्या सब। शाह इस्माइल सईद रहमतुल्लाह अलैह, नाम सुना है? नाम सुना है किसी ने? साढ़े 300 साल पुराने आदमी शाह इस्माइल शाह वलीउल्लाह के खानदान के, उनको पता चला कि दिल्ली के अंदर हिंदुस्तान में एक इलाका है जिसका नाम दिल्ली है, कोई दिल्ली कहता है कोई दिल्ली कहता है, बादल जो भी को है तो इलाका है। दिल्ली के अंदर कुछ औरतों ने गलत जगह बनाई, जहाँ पे जामा मस्जिद ऊंचाई करीब के अंदर। अब क्या करें, हर आदमी हम कहते हैं तबलीग वाले ये, इसलिए बाबा तबलीग का काम तो हर एक के जिम्मे है। उस जमाने में मौलाना इलियास साहब तो नहीं थे, हर आदमी के अंदर जज्बा है कि मैं जन्नत की तरफ जाऊं और लोगों को भी जन्नत की तरफ लेके जाऊं। यह कोई 4 महीने चलने का मसला नहीं था। उन्होंने कहा आप क्या कह रहे हैं, उनको औरतों को समझाओ, दिन में जाऊंगा तो लोग कहेंगे कि शाह साहब को क्या हो गया, औरतों के पास जा रहे हैं। रात के बाद जब 2:30-3 बजे का वक्त होगा, अंधेरा चारों तरफ से, अंधेरा कुछ भी नजर नहीं आया। शाह साहब ने रुमाल लपेटा, सब आँख खुली हुई, खटखट खटखट दरवाजा बाहर, ऊपर से औरतों ने देखा कौन, अपने आप को फकीर बनाया, औरतों ने ऊपर से पैसे फेंके। उन्होंने कहा कि ये फकीर तो वो है जब तक अपनी पूरी सजा ना सुनाए तो समय तक पैसे नहीं लेगा। औरतों ने कहा भाई आज तो चलो बुला ही लूँ, ऊपर कोई है ही नहीं, बड़े मियाँ की बातें सुनाई। शाह साहब ने अपना सर नीचे किया, सर नीचे किया, ऊपर पहुँच गए। والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين عملوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكلمك بعد بالدين أليس الله بأحكم الأحكام. يا سورة بني اسكت ترجمة सारी औरतें रो रही हैं, यानी कि हजरत क्या हुआ, क्या हमारी तौबा हो सकती है? अल्लाह कह रहे हैं कि हमने इंसान को बड़े अच्छे अंदाज में पैदा किया, इंसान अपने आप को इतना गिरा लेता है ताकि तो जमीन के नीचे चला जाता है। तो मतलब से रोने की आवाज, शाह साहब ने सबको तौबा की। सुबह वो कोठे के दरवाजों पे ताले लगते, फिर इसके बाद शाह साहब ने जो जिहाद किया उनकी वो औरतें जो कि गलत काम, सारे लश्कर को खाना पका के, चंद दिन पहले
वह औरतें फाजिल फाजला थी, इसके बाद बलिया बन गई। हम भी तो कहिए ना, तो कितने अर्से से तबलीग में लगे हुए हैं, कोई 40 साल 50 साल। हमारे दिल के अंदर पूरी नरमी आती, जब मैं कसर को लोगों को मेहमानदारी का पहिया कर ही जा रहा थी, अवसर तो कसुआ वही नमी नहीं जा रहा थी, नमाया तो हम जब मिल उलाना वही नमी नहा नमाये सस्त को मैं खुल के मिल उलाना। ए लोगो, तुम्हें क्या हो गया? ये कुरान की आयत है, तुम्हारे दिन इतने सख्त हो गए कि पत्थर से ज्यादा सख्त हो गए, तुम्हारे तुमने पत्थरों को नहीं देखा, लोड़क के नीचे आ जाता है, तुम समझते हो कि हवा ने गिरा दिया, नहीं अल्लाह के कौम के ऊपर से नीचे गिरा, उसके अंदर से पानी निकलता है, तुम समझते हो पानी ये अल्लाह के कौम से हो रहा है। और आप कह रहे भाई, और हम भी याद होगा जिन से तोबा कर, ए अल्लाह हमने आज तक जो जिंदगी गुजारी, ए अल्लाह तू मुझे माफ कर, ए अल्लाह तूने जिस मकसद के लिए मुझे पैदा किया था, ए अल्लाह मौत तक मुझे इस्तेकामत अता फरमा। ठीक है, इंशाअल्लाह तौबा करी, आज इशा के बाद भी दो रकात पढ़ के मेरे लिए अपने लिए भी दुआ मांगे, शैतान हमारा दुश्मन है, हमें असर पड़ता है, बाहर जाके सब खत्म हो जाए, खूब दुआएं मांगे, ए अल्लाह तूने तो मुझे जन्नत के लिए पैदा किया, जहन्नम के लिए नहीं तो पैदा नहीं किया, ए अल्लाह तो मुझे जन्नत के रास्ते में चला, और क्या होगा, बस वसीकल लजीला कमारो इला जहन्नम दुमारा, इसका भी इस्तकबाल होगा, जहन्नमी पकड़ के लेके जा रहे हैं फरिश्ते, और क्या होगा, जहन्नम में ले जाए जा रहे हैं, आ हा क्या असर, जहन्नम के करीब पहुंचेंगे तो फरिश्ता जोर से चिल्लाएगा, कौन से बुलिस्ता जहन्नम का दरोगा जिसका नाम मालिक, क्या नाम है, जोर से चिल्लाए हर आदमी का नाम लेकर, अलम यातिकुम नज़ीर, अलम यातिकुम नज़ीर, तुम्हारे पास किसी ने तुमको डराया नहीं था, तुमको समझाया नहीं था कि जहन्नम की आग बहुत बुरी है, तुम यहाँ पर काहे को आ रहे हो, किसी ने भी नहीं समझाया, अजीब झूला है कुरान, अलम यातिकुम नज़ीर कालू वला कद जाअना नज़ीर फकल्लमना वकुल्ना मा नज़ल अल्लाह मिन शै, हमें जराया तो गया, हमने कहा ये सब चीजें तबलीग वालों की अपनी बनाई हुई है, करो मजे, मरने के बाद देखा जाए, फकल्लमना हमने उनको झुठलाया, वकुल्ना मा नज़ल अल्लाह मिन शै, हमने कहा कुछ भी नहीं है, दुनिया की जिंदगी तो मजे लेने दो, धक्का लगाएगा और जहन्नम में फेंकेगा, जहन्नमी लोग कहेंगे अंदर बताना, अंदर बहुत बड़ा मसला है, लामरहबा बिकुम, तुम्हारे लिए कोई अच्छी चीज इसमें नहीं, जहन्नम के अंदर इतना अंधेरा, आदमी को अपना जिस्म लगन लिया है, अंधेरा कोई जिस्म लगन लिया, हाथ लगन लिया, दूसरा आदमी कहाँ से लगा, खाएगा दवा, अपने को खा रहा है, दूसरे को खा रहा है, अजीब मंजर, फिर चिल्लाएगा अंदर से, क्या मारे लियम भी आ रही ना आपको, मैं अपनी तरफ से कोई बात नहीं कर रहा, सब कुरान है, हदीस भी नहीं है, वरना आप कहेंगे कि ये सही प्रवाहित है, ये कुरान की आयत है, हमारे लियम भी आ रही ना आपको, ये जहन्नम का दरोगा अल्लाह से कहकर हमारा मामला खत्म तो कर रहा, हमने देखा दुनिया में लोग जले तो जल गए खत्म, ये तो आप जला ही दीजिए और फिर इसकी बात सही भी कर देती है, फिर जलाती है, फिर सही करती है, या मालिक रियक भी आ रही ना रखो, या मालिक रियक भी आ रही ना रखो, या मालिक रियक भी आ रही ना रखो, मुसलसल कहेंगे कितने दिन तक कहेंगे, 1000 साल तक, कितने भाइयों में हाथ जोड़ के कहता, खुदा के लिए, खुदा के लिए अपने आप को भी जहन्नम से बचाए और सारी इंसानियत को जहन्नम से, इत्तकुल नार, इत्तकुल नार, इत्तकुल नार, नबी ने मिंबर पे खड़े होकर ये जुमला कहा, कितनी दफे कहा, आस्ते से करके दो तक कहा, एक दफे, दो दफे, तीन दफे, क्या आपके आंखें सुर, आपका चेहरा सुर,
इत्तकुन्नार। रावी कहते हैं अगर मैं इस जगह पर अगर नबी होते तो फला जगह तक आपकी आवाज पहुंच रही। एक ही जुमला था, लोगों अपने आप को जहन्नम से या अय्युह अल्लज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा वकूदुह अन्नास वलहिजारा। ए लोगों अपने आप को जहन्नम से बचाओ, अपने घर वालों को जहन्नम से बचाओ, अपने खानदान वालों को जहन्नम के आग से बचाओ, और सारी इंसानियत को जहन्नम से बचाना ये मेरे और आपके जिम्मे है, क्योंकि अब कोई नबी कयामत तक नहीं है। तो क्या ख्याल है, बचाएंगे या नहीं? अपने चीजों में लगे रहेंगे। भाइयों में हाथ जोड़ के थे सरकार, पता नहीं है फिर हमें सभी जुमा आइंदा मिले ना मिले। हाँ, कितने लोग पिछले सभी जुमा को होंगे आज, एक दिन के अंदर 2.5 लाख आदमी रोजाना पढ़ते हैं, कितने 2.5 लाख आदमी, पता नहीं आइंदा सभी जुमा। आज ही हम तो वाक आज ही अपनी जिंदगी को अपने जिंदगी को बदलने की नियत करें। बदलेंगे इंशाल्लाह, कौन कौन बदलेगा भाई? इसके लिए दरख्वास्त करते हैं कि अपनी अपनी मस्जिदों में आज आप घर में जाओ और अपने मस्जिद के आगे पीछे सारे लोगों को ये बातें समझाओ कि दुनिया की जिंदगी एक आरजी है, हकीकी जिंदगी कब है, मरने के बाद की जिंदगी है, वहाँ पर जन्नत भी है जहन्नम भी है, जन्नत में जाओ मजे आएंगे और जहन्नम चंद लोगों का जिंदगी। लोगों को समझाए आज आप घंटे कौन देगी अपनी मस्जिद के अंदर, भूलेंगे तो नहीं। एक एक आदमी को समझाए, मोहल्ले के अंदर 2000 आदमी रहते, 2000 आदमियों के पाँव पकड़े, तकरीरें न करें, बयानात रख, भाई नमाज पढ़ लिया, और जैसी भी नमाज पढ़ो, यहाँ पे हाथ बांधो, यहाँ पे हाथ बांधो, यहाँ नमाज तो पढ़ो, दीन का काम तो करो। सिर्फ तबलीग वालों का काम नहीं है दीन का काम, हर मुसलमान का काम है। इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस सालिहात वतवासौ बिलहक वतवासौ बिस्सब्र, हर मुसलमान का काम, हर आदमी को आमादा करे, हर मर्द को आमादा करे, हर औरत को आमादा करे, करेंगे इंशाअल्लाह। और हर मस्जिद वाले कम अज कम महीने में एक दफे चिल्ले की जमात बनाई, महीने की तारीख देकर के हर एक की मिन्नत लेकर के जमाते बनाई, कहे इंशाअल्लाह पूरी दुनिया के अंदर जमाते बैठे इंशाअल्लाह, भूलिए नहीं। और कब कम लोग खान पढ़ के रोज आया दुआ तो मांग दिया गया, अल्लाह बहुत हो गए, अल्लाह जहन्नम में जाने वाले हैं, अल्लाह बहुत हो गए, सदियों से लोग जहन्नम की तरफ दौड़े जा रहे हैं, अल्लाह आपको सबका रुख मोड़ दे, अल्लाह सबका रुख मोड़ के अल्लाह जन्नत की तरफ बढ़वा दे, अल्लाह तेरे हाथ से सब कुछ है, दो चार आंसू निकले तो आंसू भी निकाल ले, किसी एक आदमी का रोना भी अल्लाह को पसंद आ गया। या इबादी अल्लज़ीन अस्रफ़ो अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरु ज़ुनूबा जमीअ इन्नहु वल ग़फ़ूरुर रहीम। हमारा मामला उस अल्लाह के साथ है जो कि परवाही नहीं करता, सारी दुनिया वाले ना फरमान हो जाए तौबा करे उसी वक्त माफ़ कर देगी। इन्नल्लाह ला यग़फ़िरु, और अल्लाह क्या करते हैं, सबको माफ़ कर देंगे, अल्लाह को कोई परवाही नहीं, अल्लाह के सामने सबको खड़ा कर तौबा करवाए माफी मंगवाए अल्लाह सबको माफ कर दे। ठीक है भाई, करेंगे इंशाअल्लाह, कौन कौन करेगा। हाँ, अपनी जिंदगी को बदलने का मैं भी फैसला करता हूँ, आप भी फैसला कीजिए। ठीक है इंशाअल्लाह, अब जो चिल्ले चिल्ले के लिए सुबह से नकद तैयार है, जरा खड़े होकर इशार करवाइए। देखिए अभी तक सब मजमा पीछे तक बैठा हुआ था, अब दरख्वास्त दीजिए सिर्फ 10 मिनट, अब पेशाब ये इन चीज़ों के लिए ना उठिए, बहुत बहुत ज़्यादा मेहरबानी आपकी, पीछे वालों के खास करके जरा जम के बैठे 10 मिनट के लिए, 10 मिनट में तश्कीलें हो जाएंगी, सुबह से चलने 4 महीने के लिए जो भी तैयार है जरा खड़े होकर इजहार फरमा दीजिए।